तो खमन ढोकला बनाने के लिए हमको चाहिए 2 कप बेसन, 1.5 कप पानी, आप देख सकते हैं इंग्रेडिएंट्स जो हैं, 1 चम्मच नमक, 1 बड़ा चम्मच 1 टेबल स्पून शुगर, 1 मैंने इनो का पाउच लिया है और उसके बाद मैंने लिया है 1 टीस्पून ऑफ रिफाइंड ऑयल। अब हम स्टार्ट करते हैं बनाना। ये हम माइक्रोवेव में बनाएंगे। तो सबसे पहले हमने जो बेसन लिया है उसमें पानी ऐड करेंगे। अगर हम 2 कप बेसन ले रहे हैं तो हम 1.5 कप पानी यूज कर रहे हैं, आप देख सकते हैं। ऑयल ऐड करेंगे, शुगर एंड सॉल्ट। मिक्स इट प्रॉपरली। इनो जो है हम सबसे लास्ट में ऐड करेंगे जब हम उसको माइक्रोवेव में रखेंगे, और इनो ऐड करते ही हम लास्ट में अभी इसको अच्छे से मिलाएंगे ताकि लम्स जो है इसमें ना रहे। आप देख सकते हैं मैं इसको अच्छे से बीट कर रही हूँ, मतलब इसमें लम्स नहीं रहने चाहिए। जैसे ही आपको लगता है इसमें लम्स नहीं है, अब इसमें हम ये अपना इनो जो है वो डालेंगे। आप देख सकते हैं मैं इनो का एक पूरा पाउच डाल रही हूँ एंड देन मिक्स इट अगेन। अब हम एक बोरोसिल का ये ग्लासवेयर लेंगे माइक्रोवेव प्रूफ, और उसमें ये उसको ऑयल से अच्छे से चारों तरफ ग्रीस कर देंगे। और ये जो हमारा बैटर रेडी था ये इसमें पोर कर देंगे। और इसको 5 मिनट के लिए हम देखिए हो रहा है। तो अभी 4 मिनट हो गए हैं। अब इसको हम खोल के चेक करेंगे। थोड़ा सा चिपक रहा है तो अभी हम इसको 1 मिनट के लिए और इसको हम 1 मिनट के लिए, ये हमने टूथपिक डाल के देखा तो 1 मिनट के लिए इसको हम और करेंगे। लुक एट दिस, ये कितना परफेक्टली कुक हुआ है। अब इसकी हम टेम्परिंग करेंगे। अब हम टेम्परिंग रेडी कर रहे हैं। हमने नॉन स्टिक पैन लिया है, उसमें हमने ऑयल डाला है ओनली 1 टीस्पून। अब हम थोड़ा सा मस्टर्ड सीड्स डालेंगे। जैसे ही प्री हीट हो जाएगा उसके बाद ये ग्रीन चिलीज, और अब मैं जब करी पत्ता डालती हूँ तो मैं ये इसको थोड़ा कवर कर लेती हूँ क्योंकि ये अपने ऊपर उछल के आता है। तो लुक एट दिस, मैं करी पत्ता डाल दूँ एंड साथ ही इसमें मैं 1 कप पानी ऐड करूंगी और 1 मिनट एक बॉईल आने दूंगी। उसके बाद मैं ये गैस ऑफ कर दूंगी। अब हमें जो हमने तड़का तैयार किया था ये हम पूरा का पूरा उसके ऊपर स्प्रेड कर देंगे और इसको थोड़ी देर के लिए ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। आप देख सकते हैं कितना ब्यूटीफुल बना है। और ये जब ठंडा हो जाएगा तो इसके हम पीसेस कट कर लेंगे।